आपका अर्पण मदान अनंत एंटरप्राइजेस से। मेरी पिछली वीडियो में जैसे आपने सुना था कि मोटी गर्दन और खराटे आपस में कनेक्शन है, आज हम इसके बारे में जानते हैं ऐसा क्यों है कि जिन व्यक्तियों की मोटी गर्दन होती है, मोटी गर्दन होने का कारण फैट ज़्यादा है। फैट ज़्यादा मतलब श्वास की नली के पास की मांसपेशियां मोटी हो गई हैं फैट ज़्यादा होने से, जिसके कारण वो दबाव डालती हैं सांस की नली पे। सांस की नली का साइज़ थोड़ा कम हो जाता है। अब जब पाइप को दबाओगे हवा बढ़ जाएगी, ठीक उसी प्रकार जब सांस की नली दबेगी तो एयर फ्लो बढ़ेगा, खराटे आपके बढ़ेंगे। इसलिए वज़न ज़्यादा और मोटी गर्दन होने से खराटे ज़्यादा आते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट में।